शुरू कर। तो दोस्तों आज हम लोग एक और अनबॉक्सिंग कर रहे हैं हमारे और एक नए प्रोडक्ट की जो हमने अमेजोन से ऑर्डर किया था। देखते हैं आपके लिए क्या आया है और वीडियो आजकल बनाना जरूरी हो गया ताकि पता लगे। ये है हमारे लैपटॉप का माउस आसूस का और ये है हमारे लैपटॉप का स्टैंड। तो मैंने इसके रिव्यूज़ पढ़े थे, अच्छे लगे। देखते हैं कहीं से कोई टूट फूट या कोई चीज़ें तो नहीं है। ओके, अभी तक तो ठीक है, क्वालिटी भी ठीक लग रही है। तो हम लोग दोस्तों ये है शेर स्ट्रिफ कंपनी का